Choda school and pre-nursery kids. So let's do exercise with our kids. Please parents, I just request to you, let's do some exercise with our kids. Okay, so आप लोग बोलेंगे babies को fly like a bird. Fly, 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 fly. Stretch your arms. Fly, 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 fly. Now आप लोग ने क्या बोलना है? Fly like a sparrow. Fly like a sparrow. Fly like a sparrow. Parents please ऐसे आप लोग एक्ट करेंगे बेबीज के साथ में. Fly like a sparrow. Fly like a sparrow. Chee like a sparrow. Chee like a sparrow. स्पैरो कैसे बोलती है? चीची. चीची लाइक अ स्पैरो. चीची लाइक अ स्पैरो. इस तरीके से एक्ट करके आपको आगे चलना है. नाउ डांस लाइक अ पीकॉक. डांस लाइक अ पीकॉक. डांस लाइक अ पीकॉक. Dance like a peacock. Now, happy, happy like birds. Happy, happy like birds. Happy, happy like birds. Happy, happy like birds. So let's do this exercise with our dear kids. थोड़ा स्कूल प्री नर्सरी किड्स बर्ड्स. ओ माय गॉड, आप कितना प्यार करते हैं बर्ड्स से. यस, थोड़ा स्कूल नोज अबाउट इट. शिल्पा मैम को भी बहुत प्यारी लगती हैं बर्ड्स. दे ऑल आर लाइक ऑल डे हैप्पी. सो प्लीज पेरेंट्स टेल द चाइल्ड वी लर्न अबाउट बर्ड्स. बर्ड्स आर फ्री, दे कैन फ्लाई वेरी हाई और लो. बिल्कुल दे आर फ्री. वो कभी कभी बहुत हाई फ्लाई करती हैं और कभी बहुत लो फ्लाई करती हैं. बर्ड्स आर आर फेदर फ्रेंड्स. बर्ड्स हमारी फेदर फ्रेंड्स होते हैं. वी शुड नॉट कीप द बर्ड्स इन द केज, क्योंकि अगर हम केज में रखेंगे, उनको पिंजरे में रखेंगे, तो वो बहुत अनहैप्पी हो जाएंगी ना. सो वी शुड नॉट कीप द बर्ड्स इन द केज. ओके, सो let's enjoy this page from the book, page number, yes, 9, and my first picture book.